न्यूजीलैंड के शांत और सुंदर वेटलैंड्स में एक ऐसी दुर्लभ पक्षी रहती है जिसे दुनिया में शायद ही कोई देख पाया हो। तेह ब्लैक स्टिल्ट या माओरी भाषा में काकी दुनिया की सबसे दुर्लभ वार्डिंग बर्ड है। इस सुंदर पक्षी की संख्या कभी 25 से भी कम थी, लेकिन संरक्षण ने इसे जीवन दान दिया। हर साल दर्जनों काकी पक्षियों को पालकर जंगलों में छोड़ा जाता है। काकी सिर्फ एक पक्षी नहीं,